आयुर्वेद अपनाएं, स्वास्थ्य अपनाएं। आयुर्वेद एक ऐसी चिकित्सा पद्धति है जो रोगों को जड़ समेत खत्म करती है। हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल वनस्पति दर्शन और फायदे में हम आपका स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है संजीवनी, जो 10 मिनट में मलगम वाली खांसी करे दूर। फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसी औषधि से आपको परिचित कराने जा रहे हैं जो मलगम वाली खांसी में संजीवनी की तरह काम करती है। तो देखते रहिए हमारी ये वीडियो, किंतु उससे पहले आप हमारे YouTube चैनल वनस्पति दर्शन और फायदे को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम सभी उपायों को प्रैक्टिकली करके बताते हैं ताकि आप भी उन्हें आसानी से बनाकर उपयोग में ला सको। दोस्तों, खांसी ना सिर्फ गले से बल्कि शरीर के उन सभी अंगों से जुड़ी हुई है जो सांस लेने और छोड़ने की प्रक्रिया में शामिल होते हैं। वैसे तो खांसी किसी भी रोग में हो सकती है, किंतु मलगम वाली खांसी मुख्यतः सर्दियों में ही होती है। अगर विज्ञान की माने तो कुछ विशेष जीवाणु होते हैं जो खांसी का कारण बनते हैं, और अगर इन्हें समय पर ही ठीक ना किया जाए तो खांसी क्षय रोग यानी कि टीबी का भी कारण बन सकती है। तो बेहतर तो यही होगा कि आप इसका समय पर ही उपचार कर लें। और आज हम आपको एक ऐसी ही बेहतरीन घरेलू औषधि को बताएंगे जो मात्र 10 मिनट में ही आपको मलगम वाली खांसी से आराम दिला देगी। सामग्री: काली मिर्च, अदरक और शहद। इस औषधि को तैयार करने के लिए आपको आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच ही अदरक का रस, और 1 चम्मच शहद लेना है। इन तीनों चीज़ों के मिश्रण को आप दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम सेवन करें। ये एक ऐसी औषधि है जो बहुत ही तेज़ी से गले के मलगम व खराश को दूर करती है। किंतु आपको एक चीज़ का ध्यान ये रखना है कि इस औषधि को लेने के 30 मिनट बाद तक आपको कुछ भी नहीं खाना है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि सभी भाई बहन हमारी इस वीडियो में बताए गए उपायों का फ़ायदा उठा सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो फ्रेंड्स।